अगर आपकी दीवारों पे सीलन है तो सर कहते हैं अगर सीमेंट तक भी बाहर निकल रहा है ये लगा दो, ऐसे लगेगा जैसे मार्बल लगा हुआ है और जिंदगी भर की जिंदगी भर कहीं नहीं जाएगी और ऐसी क्वालिटी कहीं नहीं जी। जो मैं पूरी से पूरी बड़ी दीवार हो तो भी 3 सीटें लगेंगी, 5,000 रुपए की पूरी जिंदगी का झंझट खत्म हो गया। जिंदगी का झंझट खत्म, कभी सीलन सीपेज कुछ नहीं आएगी, कभी हमेशा के लिए उसका चक्कर खत्म नहीं। बहुत ही ज्यादा बढ़िया नंबर स्क्रीन के ऊपर चल रहा है और इंक्वायरी चाहिए, बहुत सारे डिजाइन चाहिए, आपको ऑर्डर करना है तो इस नंबर पे डायल करें और घर बैठे पूरे इंडिया में कहीं भी मंगवा सकते हैं।